बात हमने उसको अलग तरीके से लेके चलना है। जहाँ क्रॉनिक होगा वहाँ पर हमने सिर्फ खांसी नहीं देखनी, ठीक है ना, उसमें उसके बैकग्राउंड के ऊपर जाना है, उसकी हिस्ट्री लेनी, फॉर एग्जांपल एलर्जी है, दमा है या ब्रोंकाइटिस है या उसके अलावा कोई मसले हैं, तो लाजिम बात है उसी लेवल पर जाकर हमने मियाज़मेटिक दवाओं को साथ लगा के फिर उसको डील करना है। जबकि एक्यूट है तो एक्यूट कैफियतों में इन सारी चीज़ों की ज़रूरत नहीं है, हम उसकी लोकल सिम्टम लेकर उसके ऊपर भी एक बिलमिसल दवा दे सकते हैं। तो मैं सिर्फ एक्यूट की बात कर रहा हूँ, जो खांसी हम कह रहे थे। तो उसमें आप एक सवाल करें सादा सा, लाजिम बात या तो हलक से खांसी आएगी या निचले ट्रैक से आएगी। अगर डीप इन्वॉल्व है तो खांसी नहीं होगी, वो तो क्रॉनिक मसला होगा जो उसको रहेगा। तो आप सादा सवाल करें भी खांसी जब आती है तो क्या होता है, मरीज़ आपको बताएगा, क्योंकि कुछ होता है तो खांसी आती है, वो गले में खराश या इरिटेशन होगी या कुछ होगा या सीने में होती है। तो अगर हलक में होती है, खराश होती है और खांसी आती है, तो उस इन दोनों कैटेगरी में फिर मजीद 2 कैटेगरी बन जाएंगी, ये 4 बनेंगी, ठीक है ना, ऊपर अपर और दूसरा हो गया, दूसरा खुश्क और बलगमी, ठीक है ना। तो अगर मरीज को खुश खांसी है, गले में खराश होती है, ऐसा महसूस होता है जैसे अटकता है, हवा से ज्यादा होती है, मरीज कहता है मैं मुंह ढांप के रखता हूँ तो लगता है ट्यूमैक्स है, मुंह ढांप के नहीं भी रखता लेकिन ठंडी हवा से उसे खांसी होती है, तो ये आपके पास हैपरसल्फ है। लेकिन हैपरसल्फ में बिल्कुल खुश्क खांसी नहीं होगी, जैसे थोड़ी सी बलगम बात होती है, उसको बलगमी भी नहीं कह सकते बहुत ज़्यादा और खुश्क भी नहीं कह सकते, यानी इनके दरमियान इसकी खांसी होती है। जबकि ब्रायोनिया की खांसी जो है ना वो बिल्कुल खुश्क होगी, गला खुश्क होगा, खांसी होगी, उसकी पहली अलाम मरीज क्या है, खांसते हुए दर्द होता है, ख़ास तौर पर सीने में और सर में दर्द होता है, यानी अलामतों की किताबों में लिखा है जैसे लगता है सर फट जाएगा, और ऐसे ही होता है, मरीज हाथ रखता है छाती पे या सर पे कहीं, सर को तकलीफ होती है उसकी चोट की वजह से। इस तरीके से डॉक्टर साहब ने जो अलामत बताई है ना, और ये भी कि अगर आप अलामत लेंगे इस वक्त तो ये भी आपको मिलेगी। मरीज़ कहता है कि जैसे मैं कवर्ड एरिया में आता हूँ तो मेरी खांसी बढ़ जाती है, जबकि ओपन एयर में इतनी खांसी नहीं होती। जिस तरह ज़ुकाम में अलम सीपा का ज़ुकाम ओपन एयर में बढ़ता है, ओपन एयर में बेहतर रहता है, कवर्ड एरिया में ज़्यादा होता है। इसी तरीके से अगर मरीज़ को यहाँ पर खांसी होती है, मरीज़ कहता है कि यहाँ से उठती है सीने से, तो ये ड्रोसरा, खांसी करते करते मरीज़ उल्टी आएगी, क्या कर देगा, तो कहना ही भी आएगी तो बुकाइयाँ आएंगी खांसते खांसते, और बाद का सांस भी रुक जाता है, और जिस तरह सांस रुकने के बाद एक आखिर में लंबी सी आवाज़ आती है सांस खींचने की, वो भी इसके साथ होती है। यानी मरीज बाद का नहीं बताएगा, लेकिन आप तो 2 वाज़ेह चीज़ें बताएगा, खांसी होती है, खांसते खांसते सांस रुक जाता है या वापस नहीं आता, तो ये आपके पास है। दूसरी खुश्क खांसी ठंडी हवा में जो बढ़ती है, कास्टिकम भी बहुत बड़ी दवा है, तो उसमें वो मरीज़ बार बार पानी पीता है, पानी पीने से उसको सुकून मिलता है। बाद लोग आप कहते हैं ना, आप सवाल करें पानी रखा होता है तो पानी पीने से रिलीफ मिलता है, ये कास्टिकम की बहुत बड़ी अलामत है। और इसके साथ दूसरी अलामत जो डॉक्टर साहब ने जिक्र की है कि मरीज़ का पेशाब भी निकलता है, और दवाओं के अंदर भी है, लेकिन इसके साथ अगर है और साथ ये मरीज़ कहता है पानी पीता हूँ गला ज़रा तर हो जाता है, अक्सर टॉफ़ी खाते हैं, टॉफ़ी भी खाने से ज़रा गला तर होता है, तो ये भी कास्टिकम में आती है। तो ये खुश्क खांसी। अगर बलगमी है, खुश्क है, खांसते खांसते वॉमिट हो जाए और रात को ज़्यादा हो, ब्रायोनिया है, ब्रायोनिया की वॉमिट होती है, रात को ज़्यादा होती है, खुश्क होती है, और अगर तर खांसी है और खांसते खांसते वॉमिट होती है तो वो आपके पास एपिकॉक और नेट्रम सल्फ भी है। नेट्रम सल्फ में खांसने से छाती में दर्द होता है, ब्रायोनिया में दर्द होता है, इसमें खुश्क होती है, नेट्रम सल्फ में बलगमी होती है, ठीक है। और इसी तरीके से एंटीमोनियम टार्ट तो खांस ही नहीं सकता, ऐसे लगता है खांसेगा तो रुकी पड़ी है अंदर ना, बलगम बहुत ज़्यादा हार्ड होती है। इस तरीके से एक और ये आजकल जो कवर नहीं हो रही थी ना खांसी, तो बहुत सारे केस जो निकले हैं वो डॉक्टर स्टिक्टा से भी निकले हैं, क्योंकि अगर आप उसकी एग्रावेशन पूछे ना, एग्रावेशन मरीज बताता था, जब हम पूछे ना वो कहते रात को ज़्यादा होती है और सुबह के उठते हुए ज़्यादा होती थी। तो फिर हमने जब इसको देखा तो स्टिक्टा ने फिर ये जो आजकल जो तंग कर रहे थे केस, स्टिक्टा निकाले। तरजीही तौर पर अगर मैं कहूँ सीजनल में खांसी में जो सबसे ज़्यादा दवाएँ काम आई हैं उसमें हैपरसल का नंबर पहला है, उसके बाद फिर जो है ना ये स्टिक्टा है और एपिकॉक है, कास्टिकम है और ब्रायोनिया है। और इस तरीके से एक खांसी है जिसमें मरीज भारी आवाज़ के साथ खांसता है, जैसे 1 to 5 स्टार्ट होता है, जिसको अगर मरीज को कहते हैं ना कुत्ता खांसी तो बेचारा झिझकता है कहते हुए, भारी सी आवाज़ के साथ भों कर इस तरह करता है। ये एकोनाइट और स्पॉन्जिया की खांसी है, ठीक है ना, एकोनाइट और स्पॉन्जिया की एक दूसरी खांसी भी है,
यानी अगर धूप में खुश्क घड़ा पड़ा रहे ना, खुश्क घड़ा धूप में पड़ा रहे, कभी उसमें आप बोले तो आवाज गूंजती है, उसमें आप खांसी करेंगे ना, खन खन करके खसती है, तो ये भी स्पॉन्जिया की खांसी है। तो मेरे ख्याल यही है जो कॉमन यूज होती है सीजर के हवाले से।